ये देखिए भाई साहब, इस भाई ने पिच बचाने के लिए क्या जुगाड़ लगाया है। ये देखिए कितना अच्छा जाल है। आराम से पिच बच जाएगा। बस आते ही अंदर चला जाएगा। आस पास लोग रखते रहे जो जाते ना समझ पाए कि समझ नहीं पाएगा, आएगा बस बच जाएगा।